ठीक है, ये उसका इफेक्ट स्टार्ट हुआ है। और जब ये हाइट पे जाएगा, क्योंकि हम नीचे सुन रहे हैं, और जब ये ऊपर जाएगा इसका इफेक्ट चेंज हो जाएगा। और जब ऊपर जाएगा उसका जब इफेक्ट चेंज होता है, उसका साउंड क्या आता है, ये नीचे है। और ये ऐसा ऐसा आगे निकलता है। ये था इफेक्ट